समी नज़ीर वकार, अगर आपके भी बाइक के जो रियर शॉक हैं वो ख़राब हो चुके हैं और कमर में दर्द होता है तो उसका बहुत आसान सा सोल्यूशन है, बहुत कम खर्च में ये हल हो जाता है। आज की वीडियो है, मेरा नाम है अब्दुर्रहमान, आपको क्लासिक होंडा यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ। आइए चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम डिलक्स बाइक के जो रियर शॉक हैं उनको डिलक्स से अलग करेंगे, इनको रिमूव करेंगे। कस लेना है, इस स्प्रिंग की जो लंबाई है उसको अपने छोटा कर लेना है ताकि इसकी जो हेड नट है वो खोलने में आसानी रहे। ये अब हम इसको खोल लेते हैं और नीचे एक जैसे रबर वर्गी होती है, ये सीसी होती है सीएनसी, इसको अपने नीचे कर लेना है और यहाँ अपने जो की मदद से और ये हेड में आप कोई भी चीज़ हुक करके इस तरह से आप इसको कस लें, टाइट कर लें, अच्छे से टाइट कर लें ताकि कहीं रास्ते में आपको प्रॉब्लम ना हो। अब ये शॉक बिल्कुल रेडी हो चुका है, तैयार हो चुका है। अब आप दोनों शॉक के साथ जो रेयर शॉक हैं इनके साथ यही अमल करें और ये इसका जो बुश है इसको आप चेंज कर लें, क्योंकि वो थोड़ा सा ख़राब था तो आपने इसको रिप्लेस कर लेना है। अब ये आप लगाएं तो इंशाल्लाह ये बिल्कुल जेन्युइन हो चुके हैं, शॉक नए हो चुके हैं बिल्कुल। हमने सिर्फ एक शॉक कर लिया है, इसी तरह से आप दूसरे शॉक के साथ भी यही अमल करेंगे, दोनों एक जैसा करेंगे, एक जैसे पंप डालेंगे तो आपके शॉक बिल्कुल नरम हो जाएंगे, बिल्कुल आपको आपकी कमर